जिंदगी के सवालों से थक हार कर, चिलचिलाती हुई धूप में तप तपाकर, चलो गांव चला जाए ये खुद से कहकर, निकल जाता हूं मैं घर से लड़ लड़ा कर। एक छोटे बच्चे की तरह कुदरत की गोद में सो रहा है मेरा छोटा सा गांव। सर्दी की सुबह में जब सूरज की किरणें मेरे गांव को जगाने आती हैं, तो उसकी नीमबाज आंखों में एक जादू देखता हूं। छोटे बच्चों को छोटे नंगे पांव में दौड़ते देखता हूं। मैं देखता हूं कि शहर का शोर जो यहां पहुंच नहीं पाता कहां रह जाता है। शायद कुदरत की भाग दौड़ में सुकून से बहुत पीछे रह जाता है। थोड़ा आगे बढ़ता हूं तो देखता हूं ऊंची इमारतों का मजाक बनाते ये छोटे छोटे मकान, जो है तो कद में छोटे पर इनके ख्वाब बड़े हैं। इन सभी के दरमियान मैं देखता हूं बूढ़े मुरझाए चेहरों पर खुदी हुई लकीरें, जिनमें कई कहानियां छिपी हुई हैं, और फिर हर कहानी में छुपे कई कई सवालों को देखता हूं। जरा सी नजर घुमाता हूं तो नंगे खेलते बच्चों को रोते हुए गालों में देखता हूं, और नजर झुकाकर खुद को घिरा सवालों में देखता हूं। थोड़ा सा ही आगे चलकर मैंने तालाबों में पानी की कमी देखी है। थोड़ा सा ही आगे चलकर मैंने तालाबों में पानी की कमी देखी है। फिर इन्हीं नजरों से गांव वालों की आंखों में नमी देखी है। शहरों की तरह यहां आसान नहीं है कि नल खोलिया और झट से पानी पी लिया। यहां पर रोज संघर्ष करना पड़ता है। कुदरत के इस तोहफे के लिए लड़ना पड़ता है। अपनी इस प्यास को बुझाने के लिए रोज कई मीलों नंगे पैर चलना पड़ता है। जरा गौर करो इस वक्त इस काल पर, जरा गौर करो इस वक्त इस काल पर, उस गर्भवती औरत और गोद में उसके लाल पर। नाले ही नहीं सूख चुके हैं इनके दिल भी, फसलें, जमीनें, कुएं और मिल भी। न जाने कितने सालों से इन्हें परेशानियां सताती रही हैं। गुजरे वक्त की दास्तां बूढ़े पेड़ों की झुर्रियां बताती रही हैं। अब मेरे सोते हुए गांव को जगना होगा, इस पानी की लड़ाई को लड़ना होगा। ये गांव की आज की कहानी हम सबकी कल की कहानी है। बिन पानी के अपना जीवन जैसे शून्य सन्नाटा है। अगर अब भी कुछ ना किया तो ये नस्ले इंसान पर जोर का चाटा है। एक दिन तुम्हारे ही सामने तुम्हारी प्यास की लाश पड़ी होगी, तुम्हारे ही सामने तुम्हारी प्यास की लाश पड़ी होगी, तुम्हारे कप कपाते होठों पर काश की आस पड़ी होगी।